दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है रैम अपग्रेड बिफोर एंड आफ्टर। तो इसका जो टॉपिक का मेन मुद्दा है वो यह है कि रैम अपग्रेड करने से पहले और अपग्रेड करने के बाद क्या प्रॉब्लम आ सकती है, और अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको हम किस तरह से आइडेंटिफाई करेंगे और किस तरह से उस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। उसी चीज़ के बारे में मैं आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो चलिए बिना वक्त गवाए स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम रैम का फुल फॉर्म जान लेते हैं कि रैम का फुल फॉर्म रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। ठीक है दोस्तों सबसे पहले हम रैम को अपग्रेड करने के पहले क्या क्या प्रॉब्लम आती है जिन वजह से हम रैम को अपग्रेड करना चाहते हैं उन बातों को समझ लेते हैं। तो सबसे बड़ा जो रैम को अपग्रेड करने का हमारा कारण होता है वो है हमारे कंप्यूटर का स्लो चलना, या अगर आप कोई बड़े वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर का यूज़ कर रहे हैं, आप फोटो एडिटिंग करते हैं, कोई बड़े बड़े फ्लैक्स बैनर वगैरह बनाते हैं, एक साथ 50-60 फोटो एक साथ एडिट करते हैं और आप एडिट करते करते आपका कंप्यूटर हैंग होने लग जाता है, तब जाके हम रैम को चेंज करते हैं। और अगर आप नॉर्मल यूज़र हैं और रैम को अपग्रेड करना चाहते हैं कि हमारे कंप्यूटर का स्पीड बढ़ जाएगा, तो मैं आपको बता दूं कि आप रैम को बढ़ाकर अपने पैसे को वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि स्पीड रैम नहीं बढ़ाता है। रैम का काम होता है एक साथ कई सारे काम को करने का। मतलब कि मान लीजिए एक कंप्यूटर में आप गाना सुन रहे हैं, साथ ही साथ आप फोटो एडिटिंग कर रहे हैं। अब मान लीजिए आपका फोटो का साइज ही अगर 2 GB का होगा और आपके रैम का साइज 1 GB का होगा, तो 1 GB तक तो वो आपका सॉफ्टवेयर आपका अच्छे से चलेगा। जब 1 GB क्रॉस करने लगेगा तब आपका कंप्यूटर हैंग होने लगा, क्योंकि आपके फोटो का साइज अब बढ़ने लगा है और आपके जो रैम का साइज है वो एज इट इज उतना ही है। क्योंकि जो हमारा रैम है वो टेम्पररी मेमोरी होता है, वो हमारे कंप्यूटर के स्टार्ट होने से लेकर उसके बंद होने तक, उसके जो उसमें हम अपने कंप्यूटर में जो भी कार्य करते हैं वो सारा कार्य रैम के ऊपर ही चल रहा होता है। हम यहाँ से कोई भी कमांड देते हैं वो सीधा रैम में जाता है, रैम वो चीज़ प्रोसेसर को फॉरवर्ड करती है और प्रोसेसर उसको कैलकुलेट करके वापस रैम को प्रोवाइड करवा देती है। तो इस तरह से ये चक्कर घूमता रहता है। और रैम में जब हम कोई ज़्यादा बड़ा सॉफ्टवेयर यूज में लेते हैं, ज़्यादा बड़ा वीडियो एडिटिंग का सॉफ्टवेयर, हाई रेजोल्यूशन इमेज यूज में लेते हैं, तब रैम हमारी कम पड़ने लगती है, क्योंकि अपने फोटो और वीडियो की साइज इतनी बड़ी हो जाती है कि हमारा रैम उसको अफोर्ड नहीं कर पाता है और हैंग होने लग जाता है। तो इसलिए लोग रैम को बढ़ाते हैं। इससे स्पीड का कोई लेना देना नहीं होता। हमारा कंप्यूटर पहले जितनी स्पीड से काम कर रहा था उतनी स्पीड से अब भी काम करेगा जब आप रैम को अपग्रेड कर देंगे। तो सबसे बड़ा यही प्रॉब्लम होता है कि आप रैम को अपग्रेड तब करते हैं जब आपका कंप्यूटर हैंग होने लगता है या स्लो चलने लगता है। और अपग्रेड करने के बाद क्या क्या प्रॉब्लम आती है उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों मान लीजिए आपने अपना कंप्यूटर का रैम अपग्रेड कर लिया है। अब पहले आपके 2 GB रैम लगा हुआ था, उसके बाद आपने 2 GB का और लगा दिया है। अब प्रॉब्लम क्या क्या आती है? सबसे बड़ा जो पहला प्रॉब्लम आता है वो ये होता है कि आपका कंप्यूटर में दूसरा रैम लगाते ही आपके कंप्यूटर का डिस्प्ले नहीं आता है। क्यों नहीं आता है उसके बारे में मैं आपको अभी थोड़ी देर बाद आपको बताऊंगा। पहले इस प्रॉब्लम के बारे में समझ लेते हैं। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है कि कंप्यूटर का डिस्प्ले आना बंद हो जाता है, और जब आप उस नए रैम को निकालते हैं तो आपका कंप्यूटर का डिस्प्ले वापस आना चालू हो जाता है। तो ये एक्चुअल में होता किस लिए है? क्योंकि कंप्यूटर का जो कॉन्फ़िगरेशन है, कंप्यूटर बोल रहा हूँ, रैम का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है वो मैच नहीं करता है। दोनों रैम का कॉन्फ़िगरेशन सेम टू सेम मैच करेगा तब जाकर ही आपका कंप्यूटर उसको एक्सेप्ट करेगा। जो प्रोसेसर है उस रैम को एक्सेप्ट करेगा, उसके बाद ही आपका कंप्यूटर में डिस्प्ले आएगा। तो सबसे पहले उसका कॉन्फ़िगरेशन सेम रखने की कोशिश करें। मान लीजिए आपका रैम 2 GB और 3300 मेगाहर्ट्ज का है, तो आप दूसरा जो रैम खरीदेंगे वो भी 3300 मेगाहर्ट्ज का ही होना चाहिए। हाँ, तो जो उसकी कैपेसिटी है 2 GB 4 GB वो आप बढ़ा सकते हैं, पर उसका जो
फ्रीक्वेंसी है उसको आप सेम रखने की कोशिश करें। और जो उसमें एक आईसी होता है, ठीक है दोस्तों, जो आईसी का कोड होता है, जैसे कई सारे मदरबोर्ड में PCI 3 PCI 1 ऐसा होता है, कई सारे, और जैसे कि कई सारे रैम होते हैं, उनमें रैम के ऊपर भी लिखा हुआ होता है। उन सब चीज़ों को मैच कराने के बाद ही आप रैम खरीदें, तो आपका कंप्यूटर में जो प्रॉब्लम आ रही होती है वो प्रॉब्लम आनी बंद हो जाएगी। तो अपग्रेड होने से पहले और अपग्रेड होने के बाद ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है कि आपके कंप्यूटर का डिस्प्ले नहीं आता है। और कई बार ऐसा भी होता है दोस्तों कि आपने रैम तो अपग्रेड कर दिया है, 2 GB का 4 GB कर दिया है, पर आपका कंप्यूटर पहले जितना स्पीड से चल रहा था उससे भी ज़्यादा स्लो चलने लग जाता है, क्योंकि उसमें कॉन्फ़िगरेशन लगभग मैच होने लगता है, पर उसमें जो मेगाहर्ट्ज़ मैंने बताए हैं उसकी फ्रीक्वेंसी होती है, वो मेगाहर्ट्ज़ प्रॉपरली मैच नहीं हो पाते हैं। उसकी वजह से कई बार हमारा कंप्यूटर डिस्प्ले तो दे देता है, पर आपका कंप्यूटर पहले से भी ज़्यादा स्लो चलने लग जाता है। तो इसलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप सबसे पहले उसकी फ्रीक्वेंसी चेक करेंगे कि सेम फ्रीक्वेंसी का दोनों रैम है या नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आप अपने रैम के जो फ्रीक्वेंसी होती है उसका पता कैसे लगाएंगे कि आपका रैम कितने फ्रीक्वेंसी का है। नॉर्मली जो रैम होता है उसके ऊपर फ्रीक्वेंसी लिखी हुई आती है, पर कई सारे ऐसे भी रैम आते हैं, कई सारी कंपनी ऐसी भी होती है जो कि ऊपर फ्रीक्वेंसी लिखकर नहीं देती है, रैम के ऊपर फ्रीक्वेंसी लिखी हुई नहीं आती है। तब आप क्या करेंगे, तो दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इसमें यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि ये कितने फ्रीक्वेंसी का है। ये देखिए, ये इसकी कैपेसिटी है 256 MB इसकी कैपेसिटी, और इसकी फ्रीक्वेंसी है 133 मेगाहर्ट्ज MHz। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ये लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है, इसकी फ्रीक्वेंसी लिखी हुई है और यहाँ पे इसकी कैपेसिटी लिखी हुई है। ठीक है दोस्तों, ये दो चीज इसमें लिखा हुआ है कि इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है और इसकी कैपेसिटी कितनी है। अब जैसे हम ये रैम ले लेते हैं, इस रैम में फ्रीक्वेंसी नहीं लिखा हुआ है, कहीं भी कोई फ्रीक्वेंसी नहीं लिखा हुआ है, इसमें खाली इसकी कैपेसिटी लिख रखी है कि ये 4 GB का है। ठीक है दोस्तों, इसमें खाली इसकी कैपेसिटी बता रखी है कि 4 GB का। अब हम इसकी कितनी फ्रीक्वेंसी है वो पता करेंगे कि इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है। ऐसे तो इसकी फ्रीक्वेंसी यहाँ पर लिखी हुई है, ये 1000 मतलब कि 1333 मेगाहर्ट्ज का है। तो इसको हम सही से आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, तो यहाँ पर तो ऐसे लिखा हुआ है कि आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें फ्रीक्वेंसी MHz लिखा हुआ नहीं है कितने मेगाहर्ट्ज का है। तो इसके लिए हम टेबल पर चलते हैं, ये एक टेबल है आप देख सकते हैं। तो इस टेबल की सहायता से हम इस अपने रैम की फ्रीक्वेंसी पता करेंगे। तो हम रैम खोल लेते हैं, तो रैम में आप देख सकते हैं यहाँ पे ये PC3 10600 ये लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ये लिखा हुआ है। तो अब आप इसकी सहायता से आसानी से पता कर सकते हैं कि आपके रैम की फ्रीक्वेंसी कितनी है। तो ये PC3 10600 कहाँ लिखा हुआ है, हम टेबल पर चेक करते हैं। तो आप देखेंगे टेबल, तो PC3 लिखा हुआ था, ये देखिए ये मॉडल नंबर है, ये PC, ठीक है। यहाँ पे PC2 लिखा हुआ है, ये PC3। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि 10600 कहाँ लिखा हुआ है, ये PC3 10600 आप देख सकते हैं यहाँ पर ये PC3 10600 लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा। ठीक है दोस्तों, ये PC3 10600 लिखा हुआ है। तो इसका मेगाहर्ट्ज आपको पता चल जाएगा। इसकी मेमोरी क्लॉक स्पीड है 667 मेगाहर्ट्ज, ठीक है। और ये 133 इसकी ट्रांसफर रेट है, मतलब कि ये तो अपने रैम से, मैंने जैसे पहले आपको बताया कि रैम CPU को सारा इंफॉर्मेशन ट्रांसफर कर देता है, तो वो ट्रांसफर रेट है ये 133 MTS, ठीक है। तो इस रैम को आपको दिखा देता हूँ, ये देखो यहाँ पे 133 MTS लिखा हुआ है।
तो ये चीज आप मैच करा देंगे तो भी आपका कंप्यूटर बहुत ही अच्छे से चलेगा। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, आपको अब तक पता चल गया होगा कि फ्रीक्वेंसी किस तरह चेक कर की जाती है। आपको मैंने जो टेबल दिखाया है उसको, वीडियो को उस जगह पर आप पॉज कर कर आप जो भी अपने जो फ्रीक्वेंसी है उसको लिख लीजिए किसी कॉपी में या एमएस वर्ड में, या कहीं भी आप ऐसा एक टेबल बनाकर इसको हमेशा के लिए सेव रख सकते हैं। और किसी भी रैम का फ्रीक्वेंसी आप आसानी से पता कर सकते हैं रैम के ऊपर देखकर। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए। और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन होता है उस बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि हमारे द्वारा बनाए गए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए चलते हैं अभी के लिए, और फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक को लेकर।